अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? ज़रूर ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ, अच्छी हूँ। और आज मैं आपके पास लेके आई हूँ मेरी मम्मी जी की बहुत ही बेस्ट रेमेडी सर्दी और खांसी के लिए। जिसको मानिए कि सर्दी हो गया, नाक से पानी बह रहा है, बहुत परेशान है और कफ भी हो रहा है और किसी को पुराना भी कफ है, जमा होता है अंदर में जो निकलता नहीं है, तो उसके लिए ये नुस्खा बहुत ही काम का है, फ़ायदे का है। तो बहुत ही आसानी से बन जाता है और जो इंग्रेडिएंट्स है वो हमारे घर में अवेलेबल होते ही है। उसके लिए कोई परेशानी नहीं और प्रिपेयर करना भी कोई मुश्किल बात नहीं है। बहुत ही आसानी से ये बन जाते हैं। तो इसके लिए लिए हैं ब्लैक क्यूमिन मतलब काला जीरा, 4 लौंग, 2 तेज़पत्ता, अदरक। अदरक इतना नहीं चाहिए, जितना चाहिए मैं आपको बता दूंगी आगे। ब्लैक पेपर मतलब काली मिर्च और गुड़ पाउडर, जो ऑर्गेनिक गुड़ पाउडर मैं हमेशा इस्तेमाल करती हूँ, और 2 ऑनियन। तो ये नुस्खा इतना मतलब फ़ायदेमंद है। हम लोगों को जब भी ऐसे सर्दी होता है या खांसी होता है तो मम्मी जी हमें बना देती है, हमें बहुत फ़ायदा मिलता है। तो इसको देखते कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले पैन में हम 2 गिलास पानी लेंगे और उसके बाद एक एक करके सारी चीज़ों को मिला देंगे। तेज़पत्ती, लौंग, और जो देखिए ब्लैक क्यूमिन जो है मैंने इस तरह से पाउडर करके स्टोर करके रखती हूँ। तो ये आप बहुत दिन तक रख सकते हैं, एकदम कुछ नहीं होता है। तो इसका मैं लूँगी हाफ़ टी स्पून और उसके बाद काली मिर्च का लूँगी हाफ़ टी स्पून और जो अदरक मैंने पेस्ट बना के रखा था वो बराबर बन चुका था, तो मानिए 1.5 टीस्पून। फिर अनियंस को स्लाइसेस करके काट दिया, गुड़ को मिला दिया। अनियन को आप रफली काटे तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। सारे चीज़ों को मिला के हम इस तरह से गैस में बिठा देंगे और इसको 10 मिनट तक बहुत अच्छे से उबालेंगे। हाई फ्लेम पे इसको उबालेंगे और उसके बाद इसको सिम करके पकने देंगे। बीच बीच में चलाएंगे और इसको बनाना कोई मुश्किल नहीं है। आप इसको बिठा के आप दूसरा काम पे भी ध्यान दे सकते हैं, लेकिन हाँ ध्यान रखें बीच बीच में चलाएं और इसको उतना देर तक ही पकाएं, इसका चिपचिपाहट जब आ जाए तब तक। और ध्यान रखें खास करके क्योंकि हम ये गुड़ से बना रहे हैं तो ये इसमें तार ना बने, सिर्फ चिपचिपाहट आने तक इसको पकाएंगे। और जब ये पक जाएगा पूरी तरह से इस तरह से दिखेगा और ये बन के तैयार है आपका सबसे बढ़िया रेमेडी, जो सर्दी खांसी के लिए बहुत बढ़िया है। देखिए घर के चीज़ों से बने हुए जो भी नुस्खा है, रेमेडी है, इसका कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं है, इसका सिर्फ फ़ायदा ही फ़ायदा है। आप इसको बच्चों को भी दे सकते हैं। अगर बच्चों को देंगे तो हाँ तीखापन का थोड़ा ध्यान रखें, काली मिर्च थोड़ा कम कर दें। अदरक में उतना तीखापन नहीं होता है, वो चलता है। लेकिन बड़े छोटे सब कोई इसको ले सकते हैं और इसको आप 1 वीक तक आराम से रख सकते हैं। और इसको रूम टेम्परेचर पे ही रखें, फ्रिज में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। सर्दी का मौसम हो, गर्मी का मौसम हो, आप इसको कोई भी मौसम में रूम टेम्परेचर पे रखें। और इसको अगर आपके सर्दी हो गया, खांसी हो गया और पुराना भी खांसी जो जम जाता है तो वो भी नहीं निकल रहा है, तो उसके लिए आप इसको ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत फ़ायदेमंद नुस्खा है। हम लोगों का होता है, जब बार बार मैं आप लोगों को बोलती हूँ कि जो हम इस्तेमाल करते हैं, जो या जिससे मुझे फ़ायदा मिलता है वो मैं आप लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करती हूँ। तो ऐसे और टिप्स के लिए, नए वीडियोस के लिए
सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। बाय बाय।